अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू जी। तो दोस्तों आज मैं एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। दोस्तों आज का हमारा जो टॉपिक है ये CD70 मोटरसाइकिल की बैटरी के ऊपर है। दोस्तों आज मैं आपको ये बताता हूँ कि बैटरी असल में ख़राब क्यों होती है और कौन सी डालनी चाहिए। दोस्तों मेरे साथ जुड़े रहिए। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दें, लाइक भी कर दें। वीडियो स्किप नहीं करनी, मुकम्मल देखनी है दोस्तों। बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो बनने वाली है। तो आओ चलते हैं वीडियो की तरफ। ये देखें दोस्तों, ये नेशनल कंपनी की जो है ना ये बैटरी है। ये मैंने लेके आया हूँ मैं इस कस्टमर के मोटरसाइकिल में डालने के लिए। आप देख सकते हैं ये इसका डब्बा है और ये इसकी बैटरी। अब इसके मैं जो है ना ये ढकने निकालने वाला हूँ। ढकने निकालने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर किस तरीके से तेज़ाब डाला जाता है और किस तरीके से इसकी केयर की जाती है कि ये बैटरी जो है ना अच्छी चले और जो है ना ज़्यादा अरसे तक चल सके। तो ये देखें दोस्तों, ये पैप जो है ना मैंने इसके अंदर पैप नहीं था तो मैंने इसका पैप जो है ना ये दूसरा निकाल लिया है, काट लिया है। और ये अब मैं इसके अंदर जो है ना ये तेज़ाब डाल रहा हूँ। ये देखें दोस्तों, इस तरीके से आपने तेज़ाब डालना है। ये इसके कुछ निशान हैं, उस निशान के बराबर जो है ना आपने तेज़ाब डालना है। अगर आप ज़्यादा डाल देते हैं तो फिर भी नुकसान है और अगर कम डालते हैं तो फिर भी जो है ना ये सेल ख़राब होने का मसला होता है। तो कोशिश करें दोस्तों इस निशान के बराबर जो है ना, ये मैं आपको निशान भी दिखाता हूँ। ये दूसरी साइड पे इसका जो है ना निशान है, उस निशान के मुताबिक आप इसमें जो है ना ये तेज़ाब डालें और इसको कुछ देर के लिए जो है ना धूप वगैरह पे रख दें या चार्जिंग पे लगा दें तो नई बैटरी जो है ना ये सेट हो जाएगी। और ये देखें दोस्तों, ये 10 मिनट मैंने बैटरी रख के उसके बाद जो है ना ये इसके मैंने ढकने लगाने शुरू कर दिए हैं। ये तेज़ाब बिल्कुल बराबर जो है ना मैंने डाल लिया है। अब इसके ढकने लगा रहा हूँ मैं। ढकने लगाने के बाद इसको मैं फिट करूँगा और आपको दिखाऊँगा कि इसकी मुकम्मल केयर किस तरीके से की जाती है। ये देखें दोस्तों, इस तरीके से जो है ना इसको शापर के अंदर मैं डालूँगा ताकि कोई तेज़ाब वगैरह इसका निकले भी सही ना। तो फिर वो जो है ना मोटरसाइकिल की फ्रेम के अंदर ना जाए। तो इस तरीके से जो है ना इसको अंदर शापर में इसको डाल दें और उसके बाद इस तरीके से ये फ़िल्टर वाला शापर है, इसको मैं इस तरीके से जो है ना ऊपर से बांध दूँगा और बांधने के बाद जो है ना इसको मैं फिट करूँगा। दोस्तों मैं आपको फिट करके दिखाता हूँ। ये देखें दोस्तों, अब तेज़ाब वगैरह कोई हल्का सा गिरे भी सही ना, वो मोटरसाइकिल को नुकसान नहीं देगा। ये मुकम्मल इसकी एक केयर हो गई है। और ये तारें लगाने से जो है ना ये आप अच्छी तरीके से इनको लगाएं ताकि ये हल्की सी जो है ना ये तारें जो है ना लूज़ ना हो। कि अगर तारें लूज़ होगी तो दोस्तों ये करंट भी स्पार्क करेगा, करंट कम जाएगा तो आप बैटरी ख़राब होने का भी ख़तरा होता है। और ये जो पैप जो है ना ये लाजमी लगाना चाहिए, क्योंकि ये आप देख सकते हैं टापे के ऊपर निशान। ये पैप नहीं था तो इसीलिए जो है ना ये सारे निशान पड़े हैं। अगर इसके ऊपर पैप लगाया होता, 10-20 रुपए का पैप है अगर लगा हुआ होता तो ये कभी निशान भी नहीं होते और ये इस फ्रेम की केयर भी होती। तो ये आप देख सकते हैं। तो हमारी वीडियो कैसी लगी, अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इज़हार ज़रूर करना है।